तो आज हम ये जो बाइक में हम लोग हॉर्न यूज़ करते हैं और इसके अंदर अगर प्रॉब्लम आता है तो इसे हम घर में आसानी से कैसे रिपेयर कर सकते हैं, आज ये मैं वीडियो इसी हॉर्न के ऊपर बना रहा हूँ। तो सबसे पहले हम इसके कंटिन्यूटी को टेस्ट करते हैं। इसके अंदर कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, कोई कंटिन्यूटी नहीं है। सबसे पहले हम इसे 4 नट जो है ये जिससे ये पूरा कसा हुआ है, इसे हम खोलेंगे। इस तरह से पहले हम चारों नट इसका खोल लेते हैं और इसे निकालते हैं। इसमें सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि ये जो डायफ्राम है ये कहीं से टूटा हुआ तो नहीं है, क्योंकि वाइब्रेशन पर कभी कभी इसके अंदर एक दरार भी आ जाता है जो कि यूजलेस हो जाता है। ये बिल्कुल सही है। इसमें पहले हम इस पॉइंट से चेक करते हैं। तो इस पॉइंट के अंदर कंटिन्यूटी हमारा आ रहा है और इस कॉइल का दूसरा सिरा इस कटअप पॉइंट पर लगा हुआ रहता है, यानी कि इस कॉइल का कंटिन्यूटी यहाँ तक आ रहा है, लेकिन इस पिन से कंटिन्यूटी यहाँ नहीं आ रहा है। इसका अर्थ है कि इसके बीच में जो सेपरेटर है वो कहीं ना कहीं रस्टेड हो चुका है। तो पहले हम इस कॉइल के कंटिन्यूटी को चेक करेंगे। तो इसके अंदर एक कॉइल होता है। तो इस कॉइल का एक छोर यहाँ है और दूसरा छोर यहाँ है। इस छोर का कनेक्शन यहाँ इस कटआउट के साथ रहता है। ये थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा। ये कटआउट है, यानी इसके नीचे कंटिन्यूटी यहाँ मिल रहा है और इस पॉइंट पर कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। इसका अर्थ है कि इसके अंदर इस पॉइंट के बीच में कार्बन आ चुका है। इसे हम थोड़ा इस तरह से एक पेपर आप लेंगे, सैंड पेपर है, और इस सैंड पेपर को इसके बीच में डाल के इस तरह से दोनों कॉन्टैक्ट को आप साफ करेंगे। ये कॉन्टैक्ट साफ हो गया। फिर हम यहाँ से इसका कंटिन्यूटी टेस्ट करेंगे। देखिए ये कंटिन्यूटी इसके अंदर आ रहा है, यानी कंटिन्यूटी आने लगा है। ये जब हम इसके अंदर सप्लाई देते हैं, ये चूँकि 12 वोल्ट से ऑपरेटेड है डीसी सप्लाई, तो इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनता है और ये जो है ये अंदर का ये मैग्नेट बनता है और मैग्नेट बनने की वजह से इसे अपने अंदर ये खींचता है। ठीक है, और जैसे ये खींचता है तो फिर ये कटअप होता है और बार बार कांटेक्ट का लगना और कटना इसके अंदर वाइब्रेट करवाता है और वही साउंड जनरेट करता है। तो इसको टेस्ट करने के लिए कि ये कटअप सेट हो पा रहा है कि नहीं, तो सबसे पहले हम यहाँ कंटिन्यूटी पर इसको लाएंगे, कंटिन्यूटी पर, और इसके बाद इसको प्रेस करेंगे। अगर ये कटता है तो सही है, अगर नहीं कट रहा है तो ये डिस्टर्ब करेगा। इसलिए पहले सेट करने के पहले इसे एक बार पुश कर करके आप देख सकते हैं। ठीक है, और इस तरह से अब फिर इसे हम सेट करते हैं।
ये चारों नट कस लेने के बाद फिर हम एक बार इसका कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं। यानी ये अब कंटिन्यूटी आ रहा है। अब इसमें मैं ये 12 वोल्ट सप्लाई इसमें जोड़ूंगा। देखिए थोड़ा सा आप इसे और साउंड को ट्यून भी कर सकते हैं। ट्यून करने के लिए आपको करना क्या है कि पहले इसे आप पूरी तरह से कस दें। अब इसे आप पहले लगा लें तरह से जो साउंड सेलेक्ट हो उसके हिसाब से आप इस स्क्रू के मदद से साउंड को एडजस्ट कर सकते हैं। और ये मामूली प्रॉब्लम कभी कभी आता है जिससे आप आसानी से घर के अंदर आप रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करेंगे, और अच्छा लगा तो आप लाइक ज़रूर करेंगे। थैंक्स।